Born to Shine is India's first scholarship event for girl-child prodigies in the field of art and culture. It is a flagship CSR program where we work towards providing encouragement and growth opportunities to the girl-child prodigies. We want to make sure that the talent of these girls does not go unnoticed. These prodigies have the capability of representing our culture on global stage if they are rightly identified, nurtured and honed with proper guidance. So, Born to Shine brings to you the Knowledge Series, where we will be talking to experts from various fields of Indian art and culture. These experts will be sharing their exceptional knowledge of Indian art and sharing their guidance with our child prodigies. With this series, we are sure to answer a lot of your queries about who is a prodigy, how to identify a prodigy, and most importantly, how to nurture a prodigy into shaping them to be the stars that they are. Hello everyone, myself Anaya Shivan. Welcome to Born to Shine Knowledge Series videos. Today we are going to be interviewing Tabbu Malik sir. As thankful as we are to his great parents for bringing into the world a great music director, composer, singer, actor and scriptwriter of the Indian music industry. We are thankful to him too for raising two talented children to be a singer and a music composer respectively. The journey of a prodigy becomes slightly easy if he or she receives support from his parents, and thus he has supported and trained both of his sons to gain knowledge and grow in the field of Indian music. Let's get to know how he helped his children to become prodigies. Please welcome in today's Knowledge Series the father of Arman Malik and Amal Malik, Mr. Tabbu Malik. Hello sir, how are you? Hi. So my first question for you is that you belong to a musical family. So did this influence your children, or was it their own interest which brought them into the music industry? So there is definitely a space which the family legacy carries. It always makes a difference because the atmosphere over the years and across the generations, the music has been part of the journey. So it was very natural for the children to get adapted or to get connected to the world of music. But there is a very important thing, that the inclination and the talent has to be the part of their DNA or their existence. Without that, it doesn't happen. Lot of the times aisa dekha hai humne jahan par families sangeet se connected hoti hain lekin bachchon ko bilkul disconnect hota hai aur wo kuch aur hi line mein chale jaate hain. So in this case, with my kids, Amal and Arman, what happened is that as a father, as a parent, I came across their talent. And what had transpired with me as a younger kid was that my family forced all of us for education. They forced all of us for studying and being graduates and taking up jobs and working. But in this case, when I discovered that aisa inme bharpoor talent hai and they're really focused, is that when as a parent, as a responsible parent, I saw to it that they completely get full advantage and are able to educate themselves in music. So I brought their intent, their talent and their hard work along with my backup, I think support was the major changing point. So the next question is, how did you identify that both of your children are exceptionally talented? I think in the process of my journey as a musician, when I was composing music and going to studios and working, definitely after a certain age, like when they are 8, 9, 10, 11, 12, during those age, they also come and attend the studio sessions and see how their father is working. And in one of those processes, I saw Amal, my elder son, you know, toying with the keyboard and with the computers and all that. And I really felt that there was very strong capabilities and the very strong possibilities of they being interested in this world of music. Same happened with Arman.
He was very small. In one of my smaller rooms of the house, he was, you know, he had a broken guitar, and he was playing that broken guitar so well, and it fascinated me. And I said, my God, this is really about two very talented kids, and I, you know, have to see to it that they get where they are supposed to head, you know, in the world of music. So discovering them was something. I actually didn't know that naturally they will be so talented. There are two ways, you know. Some people learn a lot of music and adapt themselves and make themselves musicians. Sometimes they're naturally born so strong. But I did not wanted to take the advantage of just these people being naturally inclined and born. So there had to be a certain kind of study, certain kind of seriousness, and that is where I think music, in terms of learning the language of music, the writing, singer-songwriting, and learning how to play piano, learning how to play guitar formally, as how a doctor would become a doctor or an engineer would become a doctor. That is where I think my intention was after discovering them. Okay. So, sir, what kind of training did you give them? सो ये क्वेश्चन बहुत सारे पेरेंट्स भी मुझे करते हैं, बिकॉज़ क्या है, अमल अरमान की जो सक्सेस है वो काफ़ी बड़ी है, एंड दे हैव रीच्ड आउट टू सो मेनी पीपल, वन पर्सन एज अ म्यूजिक डायरेक्टर, वन पर्सन एज अ सिंगर. सो जो मेरे माइंड में आया वो ये था कि म्यूज़िक को, वेदर इट इज़ पियानो और लर्निंग गिटार और लर्निंग सिंगिंग, आई कैन नॉट ट्रीट इट एज इफ के भैया एक कैरिकुलर एक्टिविटी है या आप दो तीन घंटे दिन के अंदर बिता दो, दैट्स इट. नहीं, मैंने फिर क्या किया एज अ फादर, आई सेड कि नहीं, दिस हैज़ टू बी ट्रीटेड एज एन 8 आवर ट्रेनिंग सेशन अ डे. अगर हम स्कूल जाते हैं या कॉलेज जाते हैं तो 5-6 घंटे पढ़ते हैं और हर सब्जेक्ट पे ध्यान देते हैं, तो मैंने उसको बहुत सीरियसली लिया, बिकॉज मैं अगर सीरियस नहीं होता तो उन लोगों को इस चीज़ की सीरियसनेस पता नहीं चलती. तो जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, ऐसे हमारे सब्जेक्ट्स होते हैं स्कूल में, वैसे म्यूज़िक में भी सेपरेट सब्जेक्ट होते हैं. सिर्फ एक पियानो सीखना नहीं होता है, उसके अंदर बहुत सारे चीज एलिमेंट्स आते हैं, एंड उसके अंदर साउंड इंजीनियरिंग आती है, उसके अंदर राइटिंग की थिंग आती है, देन पियानो सीखना होता है, गिटार बजाना सीखना होता है, प्रोग्रामिंग सीखनी होती है, एंड कॉर्ड्स, हार्मनी, ये सीखना होता है, क्लासिकल रागा सीखने होते हैं. तो आई थिंक ये एक जो चीज़ थी, मैंने उस चीज़ को अंडरस्टैंड किया और मैंने कोशिश की कि उनको फॉर्मली ये सब चीज़ें सही तरीके से, जस्ट लाइक इन एनी अदर वोकेशन और इन एजुकेशन सिस्टम, वी हैड टू डू, टू बी प्लान्ड इन दैट. फॉर अ सक्सेसफुल एंड प्रोफेशनल करियर, डज अपब्रिंगिंग प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल? आई बिलीव वी हैव टू बी ब्लेस्ड, वन टू ऑलवेज, यू कैन नॉट गिव द क्रेडिट ऑल द टाइम टू अपब्रिंगिंग. आई थिंक समवेयर डाउन द लाइन जो हमारी बिहेवियर होती है, पेरेंट्स की जो बिहेवियर होती है, जैसा हम करते हैं, जैसा हम बिहेव करते हैं, वो बच्चे पहले लेवल पे तो वो अडेप्ट करते ही हैं. सो आप सिखा नहीं सकते, आपको बाय एग्जांपल, बाय लीडिंग, बाय हाउ यू आप प्रोजेक्टिंग योर सेल्फ एंड हाउ यू डे टू डे बेसिस पे आप जैसे बिहेव करेंगे, तो बच्चे डेफिनेटली उस चीज़ को अडाप्ट करते हैं. जैसे मैं हमेशा समझता हूँ कि अपने एल्डर्स की रिस्पेक्ट हमेशा करनी ही है किसी भी तरह, तो बच्चे अगर वो चीज़ देखेंगे, जैसे मैंने अपने माँ बाप से बहुत प्यार किया, माई मदर एंड माई फादर वे वेरी इंपॉर्टेंट टू मी, तो बच्चों ने वो चीज़ को देखा है कि डैड जो इतने ऑब्सेस्ड हैं फॉर माई डैड सरदार मलिक साहब एंड माई मॉम बिल्किस मॉम, सो इन लोग दोनों के लिए जो मेरी सेवा भाव रही है या जो मेरी प्रोजेक्शन रही है विद इन द फैमिली, सो दे हैव लर्नड एंड अडेप्टेड कि भैया दिस तो हैज़ टू हैपन. सो अपब्रिंगिंग बाय एग्जाम्पल इज़ अ बेटर वे ऑफ ब्रिंगिंग केस रैदर देन जस्ट फोर्सिंग थिंग्स और ट्राइंग टू रिप्रमेंट देम और कि ये सही है ये गलत है. वो तो खैर ह्यूमन नेचर है, वो रिबेल करता है. तो डेफिनेटली आई बीन मोर लविंग, मोर केयरिंग, एंड आई हैव however I have led my life and however I have projected myself is what my children have learned from me. So full credit cannot be given to upbringing, but I think aap forcibly nahi kar sakte koi cheez. So how to strike balance between ambitious parents and a child's willingness? Wow, what a question. So there are very persuasive and very ambitious and very strong-willed parents who are, you know, wanting their children to fulfill the unfinished dreams of theirs or the dreams that they could not fulfill, and they want the children to take it further and fulfill it. So it is a little scary, because I would definitely
not be one of the parents who would force my children. I was never been like in my case, education, normal education ko jab maine dekha ki wo really itni important nahi hai in bachchon ke liye, in the sense 50-50 balance karke chalna padega. तो मैंने दोनों चीज़ें उनके लिए स्ट्रॉन्ग रखी. मैंने आई नेवर फोर्स देम कि आपको 90% ही लाना है, 95% लेके आना और अच्छे मार्क्स ही लेके आना है. तो मैं ऐसे बैठा नहीं था उस चीज़ के अंदर, और ना ही मैंने उनको उस म्यूज़िक फील्ड के अंदर इतना फोर्स किया और तंग किया. सो आई प्लेड इट वेरी कूल विद देम. आई वॉन्टेड टू सी हाउ मच लेवल ऑफ इंटरेस्ट दे आर शोइंग. सो मैं उनको वहाँ तक तो ले जाता था कि जहाँ पर उनको सब सपोर्ट मिले, उसके बाद उनका इंटरेस्ट, उनका इंटेंट. एंड अमल एंड अरमान वे वेरी फोकस्ड, वेरी हार्ड वर्किंग किड्स. मतलब मेरी लड़ाई उल्टी होती थी कि बस करो, बंद करो, पढ़ाई बंद करो, काम करना बंद करो, प्रोग्रामिंग बंद करो, रियाज कम करो, एंड लेट्स गो आउट एंड एन्जॉय. सो देर वॉज अ डिफरेंस. मतलब आई डेंट हैव टू एक्चुअली टेल देम टू डू थिंग्स, बट आई हैव टू एक्चुअली स्टॉप देम फ्रॉम डूइंग थिंग्स सो दैट दे कैन एन्जॉय लिटिल बिट. सो दैट वे हैव बीन लकी. एंड डेफिनेटली चिल्ड्रेन को जितना इनहेरेंटली या लिबर्टी के साथ जितना आप सपोर्ट करेंगे और जितना उनको फ्रीडम के साथ आप फ्लो करने देंगे, देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी दैट देमसेल्व्स विल बिकम रिस्पॉन्सिबल एंड टेक थिंग्स सीरियसली. सो सर, हाउ टू ग्रूम अ चाइल्ड्स प्रोडिजी? ओके, सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इज दैट रिकग्निशन ऑफ द टैलेंट, राइट? बिकॉज दैट विल बी वेरी वेरी एविडेंट. आपको पता चल जाएगा कि ये ह्यूमंगसली टैलेंटेड है. लेकिन उसका ज्ञान फिर आपको भी होना चाहिए, क्योंकि एक प्रोडिजी को ढूंढने के लिए आपको ये तो पावर होना चाहिए कि डेफिनेटली एक टैलेंट है. बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है एक पेरेंट के लिए. अगर पेरेंट को यही नहीं पता कि ये प्रोडिजी इस चीज़ में इतना टैलेंटेड है, तो फिर किसी गुरु के पास उसको जाना पड़ेगा कि भाई हाउ गुड और बैड ही इज़, करेक्ट है? इफ़ यू आर टॉकिंग ओनली इन द फील्ड ऑफ आर्ट. बट सपोज अ चाइल्ड इज़ अ पेंटर, सपोज ही इज़ अ मैकेनिकल ब्रेन, सपोज ही इज़ अ इनोवेटिव ब्रेन, सपोज ही कैन मैन्युफैक्चर थिंग्स, तो वो भी तो माँ बाप को रिकग्नाइज करना पड़ेगा और उसको फिर उस जगह पर लेके जाना पड़ेगा जहाँ पर उसके टैलेंट की रिस्पेक्ट हो. सो इफ एन आर्टिस्ट और अ पेंटर हु डज ब्यूटिफुल पेंटिंग एंड यू डू नॉट हैव द नैक ऑफ जजिंग व्हाट गुड और बैड पेंटिंग इज, तो देन यू हैव टू गो टू अ दिग्गज एंड टेक माई चाइल्ड. एंड इफ यू फील कि भाई ये चीज़ है, तो वो एक जजमेंट करेगा कि ये रियली ट्रू है. और एक्चुअली देखा जाए ना, तो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर इस मार्गदर्शन जिसको कहते हैं ना, कि सही मार्ग मिल जाना और सच और साहस का रास्ता डालना कि भाई ये करेक्ट है, इस बच्चे में ये कैपेसिटी है, इसको ये इसको इस लाइन में डाल दो. तो मेरे में सरप्राइजिंगली नॉट ओनली फॉर माय किड्स, ट्रस्ट मी, MWM जो हमारी कम्युनिटी है ऑफ म्यूज़िक, जो म्यूज़िक विद मलिक्स करके हमारी कम्युनिटी है, मैं उसको लेबल नहीं कहता, उसको म्यूज़िक कंपनी कहता हूँ, म्यूज़िक कम्युनिटी कहता हूँ. यहाँ पर हम क्या करते हैं कि अगर किसी में टैलेंट है और अगर हम फील्ड ऑफ म्यूज़िक में या आर्ट में या सिंगिंग में, तो हम रिकग्नाइज करने की कोशिश करते हैं और उनको सही रास्ता दिखाते हैं. नॉट ओनली फॉर माई किड्स, इट आई एम ओपन फॉर एवरी किड इन द कंट्री. वाई नॉट, वाई विल नॉट दे हैव द चांस एंड टू प्रोजेक्ट देमसेल्व्स, एंड इफ इफ वी कैन गाइड देम और हमारी इक्विटी किसी तरह काम आ सकती है, वी आर कम्प्लीटली ओपन. बट डेफिनेटली वो टैलेंट हमें दिखना चाहिए कि भैया उसको हमारे फोल्ड में लेना है और उसको प्रोजेक्ट करना है पूरी कंट्री में या पूरी वर्ल्ड में. सो वी वर्क दैट वे. सो वो रिकग्निशन और एनालिसिस के ये बच्चे में ये इस चीज़ का टैलेंट है और इसको फिर हमें सही रास्ता दिखाना है, और अगर हम खुद नहीं दिखा सकते तो सही इंसान के पास जाना ज़रूरी है. And sir, can you give us some few tips on how to adapt to the changes in the musical world but still keep classical music a part of our heart? क्या क्वेश्चंस, ब्यूटीफुल. सो बहुत ज़रूरी है. हमने हमारी इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक की जो लेगेसी है, वो परंपरा जो है, किसी भी तरह अभी गवर्नमेंट को, हम आर्टिस्टों को और हम सब लोगों को मिलके ये कोशिश करनी चाहिए कि वो कड़ी जो है वो टूटे नहीं. और वी हैव टू वर्क वेरी हार्ड, बिकॉज बहुत बड़ा एक इंस्टीट्यूशन, बहुत बड़ा एक ग्रंथ है इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक का, जो आने वाली आगे जनरेशन को डेफिनेटली उतने ही पावर के साथ जो पिछली जनरेशन ने उसको बरकरार रखा है, उसको हमें ले जाना चाहिए. एंड डेफिनेटली मेरी कोशिश है, ऐसे हमारे ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अभी प्योरली इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक के अंदर पूरी तरह जा चुके हैं, और वी आर ट्रेनिंग एंड सीइंग टू इट दैट ऑल दिस इंफॉर्मेशन ट्रैवल्स डाउन टू द नेक्स्ट जनरेशन. बहुत इंपॉर्टेंट है. अब दूसरा एस्पेक्ट यह है कि आपकी फ्लेयर पर डिपेंड करता है.
अगर कोई स्टूडेंट है या कोई बच्चा है जिसका इंडियन क्लासिकल से बहुत ज़्यादा लगाव है, वो डूबा हुआ है राग और रागनियों में और वो सीखने में, तो वो डेफिनेटली उसी तरफ जाएगा और उसको पूरा उस तरफ सपोर्ट मिलना चाहिए। दूसरी तरफ यह है कि कुछ बच्चे ऐसे हैं जो टेक वर्ल्ड के अंदर बहुत ही हाई लेवल पे उनका इन्वॉल्वमेंट है, कंप्यूटर खोलते हैं, लॉजिक पे वर्क करते हैं, एडिटिंग, स्प्लाइसिंग, रिकॉर्डिंग, प्रोग्रामिंग। अब उस चीज़ को आपको पूरा सपोर्ट उस तरफ भी देना चाहिए। अब या तो दो डिफरेंट लोग मिलकर के कोई चीज़ प्रोग्राम करें और अरेंज करें तो एक अच्छा संगम हो जाता है, या जो आदमी टेक वर्ल्ड का है उसकी अगर फाउंडेशन क्लासिकल म्यूज़िक की हो, या जिसकी क्लासिकल म्यूज़िक के अंदर पूरी रुचि है लेकिन वो अपने आप को अडेप्ट करता है टू द टेक्निकल एंड प्रोग्रामिंग वर्ल्ड, तो हमारे लिए सबसे बड़ा रेफरेंस है एयर रहमान। आई थिंक ही इज़ अ संपूर्ण म्यूजिशियन जिनको इंडियन रागा रागिनीज, इंटरनेशनल म्यूजिक, प्रोग्रामिंग, टेक अरेंजमेंट, तो ही इज़ एन इंस्टीट्यूशन हिमसेल्फ एंड आई थिंक वी शुड ऑल गो टूवर्ड्स दैट काइंड ऑफ गोल, बहुत ज़रूरी है। तो मुझे लगता है कि ये दोनों चीज़ें, द वर्ल्ड ऑफ टेक एंड टेक्नोलॉजी एंड अडेप्टिंग आरसेल्व्स टू द न्यू वर्ल्ड ऑफ साउंड्स एंड प्रोग्रामिंग एंड अरेंजमेंट इज इम्पॉर्टेंट, एज वेल एज कैरिंग द लेगेसी ऑफ इंडियन क्लासिकल म्यूजिक एंड आर हिस्टोरिकल म्यूजिक टूवर्ड्स द नेक्स्ट जनरेशन, वेरी इंपॉर्टेंट। दिस इज अ वेरी गुड क्वेश्चन बेटा, एंड आई थिंक थ्रू दिस इवेंट और दिस शो वेर एवर इट इज रीचिंग एवरी पर्सन इन इंडिया एंड एवरी पर्सन इंटरनेशनली और नेशनली, वी शुड सी टू इट दैट वी कैरी द लेगेसी ऑफ इंडियन क्लासिकल म्यूजिक टू द नेक्स्ट लेवल। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो हमारी इन्फ्लुएंसेस रही हैं, हमने अपने पिता को तानपुरा पे राग रागनियों के साथ बचपन से सुनते आए हैं, हम उनका हारमोनियम बजाना, सो जाने अनजाने में भी वो सुर, वो सुरतियाँ, वो राग, वो रागनियाँ हमारे जिंदगी का हिस्सा बन गए। तो क्लासिकल म्यूज़िक थेरेपेटिक भी है, मेडिटेटिव भी है, बहुत बड़ी साइंस है क्लासिकल म्यूज़िक जो ह्यूमन वेलबींग के लिए एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन हो सकती है, जस्ट फॉर गुड लिविंग, जस्ट फॉर मेडिटेटिव स्पेस। और जब हम उस लेगेसी को कैरी करते आगे बढ़े तो हमने पहली चीज़ क्या की कि हमें अपने पुरखों से और अपने एल्डर्स से ये क्लासिकल म्यूज़िक की लेगेसी हमारे अडेप्टिव नेचर में आ गई, हमने अपने बच्चों को भी बोला कि भैया इन सब चीज़ों के अंदर इम्पॉर्टेंस है। फिर अरमान स्पेशली उसने संगीत में विशारद किया क्लासिकल म्यूज़िक के अंदर, उसने क्लासिकल म्यूज़िक को उसकी राग रागनियाँ और उसके जो इंट्रिकेसेस हैं उसको उसने प्रोफेशनली सीखने, जैसे एजुकेशन सीखते हैं वैसे उसने हर एक चीज़ को अडेप्ट किया और उसने उस चीज़ को सीखा। तो ये एक हमारा फ़र्ज था कि हमको हमारी लेगेसी में हमको मिला, हमको हमारे एल्डर से मिला, हमने उसी चीज़ को कैरी करके हम उसको आगे लेके चले गए। ओके सर, सो माय नेक्स्ट क्वेश्चन विल बी दैट फीलिंग इज अ पार्ट ऑफ लाइफ, हाउ डू यू टीच दिस टू योर चिल्ड्रन? ये तो इतने कमाल के क्वेश्चन है, इट्स बिकम अ टेक्स्ट बुक फॉर यंगर चिल्ड्रन, सो ब्यूटिफुली, वेरी गुड आंसर क्वेश्चंस। मैं हमेशा कहता हूँ कि लाइफ इज ऑल अबाउट अप्स एंड डाउन्स, Nobody can save you from the upheavals of life. हमारी दिल की धड़कन वो भी ढप ढुप चलती, right? So आपकी ज़िंदगी की existence रोज़मर्रा ही ऊपर नीचे से है। Life में आप नहीं बचा सकते, आपके पास sometime success होगी, sometime failure होगी, sometime acceptance होगी, sometime rejection होगी, और ये चलता ही रहेगा graph life का, you cannot avoid it. आप ये सोचेंगे कि मैं एक बार सक्सेसफुल हो गया तो सारी ज़िंदगी सक्सेसफुल रहूँगा, या अगर मैं फेल हो गया तो मैं सक्सेसफुल नहीं हो सकता, नो, ऐसा कुछ नहीं है। हर एक चीज़ टेम्प्ररी है, वक्तीय है, मतलब ये आपके साथ सक्सेस परमानेंट है ऐसा नहीं होता। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू एक्सेप्ट कि फेलियर एंड नॉट बीइंग एबल टू डू थिंग्स एंड नॉट अचीविंग थिंग्स इज़ गोइंग टू बी पार्ट ऑफ योर जर्नी, और बाकी सक्सेस सत्य है कि नहीं है, फेलियर सबसे बड़ा सत्य है कि वो तो होगा ही, एंड बहुत सारे फैक्टर्स हैं, एंड जिसके अंदर डिसिप्लिन डेफिनेटली इज़ गोइंग टू बी वेरी इंपॉर्टेंट। आप नहीं सोच सकते कि अगर आप में संकल्प नहीं है, डिसिप्लिन नहीं है और हार्डवर्क नहीं है तो आपको कुछ मिलेगा। द थिंग दैट आई रियली लव इज़ द हार्डर यू वर्क द लकियर यू गेट, ये सेइंग मुझे बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि बहुत सारे लोग डेस्टिनी पे कुछ छोड़ के या डेस्टिनी पे नाम डाल के छोड़ देते हैं कि भैया सब कुछ डेस्टिनी है और कुछ नहीं है, बट ऐसा है नहीं, बिकॉज कंसिस्टेंट हार्डवर्क एंड डेडिकेशन इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। सो सर, हाउ डू यू कीप योर चिल्ड्रन टू स्टे रूटेड? जैसे हमारे फेलिंग के बारे में आपको बताया, बींग रूटेड इज द नेक्स्ट लेवल, बिकॉज अगर आपकी जड़ें मजबूत होंगी और आप इमोशनली
और जिस तरह से आप अपनी लाइफ को लीड करेंगे, तो जितने स्ट्रॉन्ग आपके रूट्स होंगे या डेप्थ होंगे आपकी ज़िंदगी में, उतनी आपको जो ऑब्स्टिकल्स आएंगे या जो भी नई नई चैलेंजेस फेस करोगे उसको आप फेस कर सकते हो. यू नो, डीप रूटेड ट्री हैज़ द पावर टू फेस ऑल काइंड ऑफ स्टॉर्म्स. करेक्ट है, नहीं तो पत्तों की तरह उड़ जाता है इंसान. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, मैंने अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं बता दूं कि ज़िंदगी के अंदर सबसे इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट जो है वो यही है कि आपको ये एक्सेप्ट करना है कि यू आर फ्रेजाइल. आप एक ज़र्रा है इस पूरी ब्रह्मांड की क्रिएशन के अंदर. करेक्ट है, सक्सेस समटाइम्स क्या करता है, आदमी को मेंटली डिस्टर्ब कर देता है, उसको ये बिलीव करने पे मजबूर कर देता है कि वो गॉड पार्टिकल हो गया, वो गॉड हो गया, ही कैन मैनिपुलेट थिंग्स. एंड और ये करता है इंसान. सक्सेस सबसे ज़्यादा डैमेज जो करता है वो एक्चुअली सक्सेस आपको मेंटली करता है. एंड यू स्टार्ट बिलीविंग एंड स्टार्ट बिहेविंग ऑब्नॉक्शियसली, एंड विच इज़ द बिगेस्ट डिजास्टर एंड पिटफॉल ऑफ एक्सेप्टिंग. कि भैया ऑब्जेक्टिविटी क्या होती है, कि अगर कोई चीज़ आप स्टार बन जाते हैं या परफॉर्मर बन जाते हैं और लोग आपको एड्यूलेट करते हैं और आप बहुत बड़ी सक्सेस हो जाते हैं, तो आपको ये महसूस करना चाहिए कि ये जो चीज़ हो रही है, ये जो सक्सेस हो रही है, ये कोई और है. और ह्यूमन बीइंग जो मेरे अंदर है वो मैं वही हूँ साधारण जो ईश्वर ने मुझे बनाया, और मुझे उसी रास्ते पे चलना होगा एज सिंपली एज पॉसिबल. अगर ये चीज़ आप मिक्स नहीं करेंगे, आपका इमेज या आपकी सक्सेस और आपका एक्चुअल अस्तित्व, तो ब्यूटीफुल लाइफ लीड हो सकती है. आप डेफिनेटली मटेरियलिस्टिकली हर बच्चा चाहेगा बेस्ट फोन्स, बेस्ट वॉचेस, बेस्ट कार्स हों, लेकिन वो चीज़ आपकी खुशी है या उससे आपको खुशी मिलने वाली है या आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी, ऐसा नहीं होता. वो सब टेम्पररी है. बिकॉज जो आपका सवाल है, जितने डीप रूटेड और जितनी स्ट्रेंथ आपके खुद के कैरेक्टर में होगी और जितना आप अपने आप को डिसिप्लिन रखेंगे, उतनी ही लाइफ आपके लिए ईजी और बेटर होती जाएगी इन योर लेटर ईयर्स ऑफ योर लाइफ. बहुत सारे मेरे ऐसे दोस्त हैं, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जहाँ मैंने देखा सक्सेस मिली, थोड़ी सी सक्सेस मिली और कहीं पहुँचे तो उनको ऐसा लगा वो खुदा बन गए. एंड देन जब वो गिरे तो उनके पास उन्होंने सब कुछ, अपने ब्रांचेस इतने बुरी तरह बर्न कर दिए थे कि जब वो उठ के चलने की कोशिश की उन्होंने तो देखा कि कोई सहारा ही नहीं है. सो दैट मिस्टेक यू शुड नेवर बी. यू हैव टू बी रूटेड, यू हैव टू बी बेसिक, यू हैव टू हैव अ सिंपल अप्रोच टू लाइफ टू लीड अ गुड हैप्पी एंड अ हेल्दी लाइफ. और ग्रोइंग अप ईयर्स के अंदर बच्चों को भी, जैसे बहुत अर्ली स्टार्डम जैसे अरमान को मिली, तो सबसे ज़्यादा मैंने अमल और अरमान को जो सबसे इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट जो बताया कि जो उनके दोस्त हैं या जो उनके आसपास के जिन लोगों के साथ वो ग्रो हैं, उनके साथ उनका जो बिहेवियर है या जो भी चीज़ है वो बड़ी नेचुरल होनी चाहिए. बिकॉज दोस्तों के साथ आप अपनी स्टारडम प्रोजेक्ट नहीं कर सकते, इट इज़ अ वेस्ट ऑफ टाइम. बिकॉज अगर दोस्तों के साथ भी स्टारडम आप प्रोजेक्ट कर रहे हो या स्टारडम दिखा रहे हो या बिहेवियर पैटर्न आपका गलत है कि आप स्टार हो, तो फिर वैसे ही आप नेचुरली इन्जॉय नहीं कर पा रहे अपनी लाइफ, और आपके दोस्त भी बोल रहे हैं कि भैया ये तो हमारे सर पे ही आके बैठ गए, तो वो नहीं होना चाहिए. तो कुछ अच्छे दोस्त जो आपको आपके साथ आपकी दोस्ती में रहे हैं बचपन से, तो उनके साथ जितना आप उतना नॉन स्टारी बिहेवियर करेंगे या जितना नेचुरल रहेंगे उतना आपके लिए अच्छा है. उनको फ़र्क नहीं पड़ता, दुनिया को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि और बच्चे जो हैं उनको जब इमीडिएटली रिकग्निशन मिलती है और चारों तरफ लोग उनसे ऑटोग्राफ फोटोग्राफ साइन कर रहे हैं, भाग रहे हैं लोग उनके पीछे, तो डेफिनेटली माइंड के अंदर ये वजन तो पड़ जाता है ना कि हम कुछ अलग हैं, हम कुछ बहुत बड़े हैं. लेकिन ये हर दिन एक शोडाउन होता है जिसके अंदर, लोडाउन जिसको कहते हैं, मैं हमेशा बच्चों को बिठाता हूँ कि ये जो कुछ भी हुआ या जो कुछ भी हो रहा है, ये एक सिस्टम जनरेटेड या एक पैटर्न जनरेटेड सक्सेस है, और ये जो इमेजेस क्रिएट हो रहे हैं, और तुमको अगर खुश रहना है तो तुमको जितना सिंपल जितना नेचुरल रहोगे उतना बेटर है, और ये बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है. सो सर, आई वुड रियली लाइक टू नो अबाउट योर जर्नी एज अ म्यूजिक कंपोजर, एज अ म्यूजिक डायरेक्टर एंड एन एक्टर. सो आई कैन डिफाइन दैट इन वन लाइन कि आई हैव बीन अ पर्सन हु हैज़ डैबल्ड इन एवरीथिंग. So when I was growing up, I definitely wanted to be an actor. I did Mahabharat, Tiranga, Bazigar, and acted in those films, and they were huge successes in 1993-94. And when the calling of music became very strong, which was part of my existence and DNA, I suddenly felt, ke, why am I leaving this away? And my brother was successful, my father was such a great music director, and in a natural way,
I went into the world of music. After getting into the world of music, I came across so many talented and so many young people and directors and all that, and I realized that I had a flair for writing, I had a flair for direction, I had a flair for making videos and songs and music. अब दो चीज़ें थी कि या तो मैं सिर्फ एक ही चीज़ पर चलूँ और फोकस करूँ, तो कुछ पर्सनालिटीज, स्पेशली मेरे जैसे बहुत सारी पर्सनालिटीज ऐसी होती हैं, और साउथ के अंदर ये बहुत देखते हैं हम, साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में, जहाँ पर राइटर, डायरेक्टर, कोरियोग्राफर, म्यूजिक डायरेक्टर और स्टोरी राइटर एक ही आदमी होता है और वहाँ पर इज्जत होती है. बट यहाँ पर क्या हो जाता है, लोग कन्फ्यूज कर लेते हैं. और डेफिनेटली ये भी एक बहुत बड़ी, क्योंकि संगीत में भी कहते हैं कि एक सुर साधो तो पूरी सरगम आपकी करेक्ट हो जाती है. यू हैव टू बी प्रॉपर ऑन सा, अदरवाइज सारे गमा पादानी सा पद तक जाने की ज़रूरत नहीं है, आपका सा ही अगर सही नहीं है तो. तो एक चीज़ डेफिनेटली कि एक करियर को पकड़ के फोकस करके आप काम करते हो, तो देन यू हैव लॉट ऑफ वर्टिकल्स ऑन दोज लाइन्स ओनली एंड यू आर एबल टू सक्सेस. ये बहुत स्ट्रॉन्ग ऑब्जर्वेशन है कि मेरी जिंदगी से मुझे क्या सीख मिली जो मैंने अपने बच्चों को दी. एक चीज़ डेफिनेटली, फोकस ऑन वन थिंग, करेक्ट है, कि वैन यू कीप ऑन डैबलिंग इन 10-15 थिंग्स, वो सारी चीज़ें डायल्यूट हो जाती हैं. तो डेफिनेटली जैसे अरमान ने सिंगिंग को लिया तो उसने पूरा सिंगिंग में फोकस किया, अमल ने म्यूज़िक का सोचा, उसने पूरा म्यूज़िक का सोचा. तो आई एम वेरी हैप्पी कि ये चीज़ उन्होंने डेफिनेटली अडेप्ट की. मेरी लाइफ की जर्नी से एक ये बहुत बड़ी सीख है, एंड बींग फोकस्ड एंड वर्किंग टूवर्ड्स वन सिंगल माइंडेड डिवोशन टूवर्ड्स वन गोल टेक्स यू टू द हाइट्स ऑफ सक्सेस. एंड दूसरी चीज़ ये है कि जो मैं अपने मेंटली बहुत कनेक्ट करता हूँ, वो है अमिताभ बच्चन जी. कि अमिताभ बच्चन जी से जो एक चीज़ मैंने सीखी है कि आउट ऑफ टर्न कभी बात नहीं करना है, आउट ऑफ टर्न कभी डिसरिस्पेक्ट नहीं करना है, हर इंसान को वैल्यू करना है. और खामोश रहने में जो ताकत है और आप सीखते हो इफ़ यू आर एबल टू लिसन एंड बी क्वाइट. क्योंकि अगर आप बोलते ही जाओगे और डायलॉगबाजी करते जाओगे तो आप दूसरे से सीखोगे क्या. सो ये डेफिनेटली मैं दो एग्जांपल देता हूँ अपने बच्चों को 100% कि भैया ये तो आप करो ही करो. एंड दे फ्रॉम माय लाइफ फोकस इज़ वेरी, जो मैंने सीखा है, फोकस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, सिंगल माइंडेड डिवोशन टू वन क्राफ्ट, एंड सेकेंड थिंग इज़ दैट लिसन, बी क्वाइट एंड एब्जॉर्ब एज मच एज यू विल बी एबल टू लर्न दैट वे. सो ऑल द पेरेंट्स आउट देयर, जितने भी लोग हमारे इस इंटरव्यू को देख रहे हैं, मैं उनसे बस इतना ही कहूँगा, मैं गुजारिश करूँगा कि प्लीज़ डू नॉट कंपेयर योर किड्स टू एनीबडी, वेरी इंपॉर्टेंट. और हर चाइल्ड स्पेशल है, उसको अपने आप इंडिविजुअली ये टटोलने दो, ये जानने दो कि वो किस चीज़ के अंदर सबसे ज़्यादा निपुण है, और वो अपना रास्ता खुद ढूँढेगा. अपनी नॉलेज और अपनी कमी पोशी और अपने ड्रीम्स और अपने अधूरे सपनों को उन पे मत थोपो और फोर्स मत करो, और प्लीज़ डो नॉट मेक देयर लाइफ सो मिजरेबल जस्ट बिकॉज दे आर नॉट डूइंग व्हाट यू आर आस्किंग देम टू डू. प्लीज़ डोंट डू इट, दैट इज़ नॉट द वे आई हैव डन. आई हैव लर्न फ्रॉम माई चिल्ड्रन, फ्रेंकली सेइंग दे हैव बीन माई टीचर्स, दे हैव शोन मी न्यू वेज टू अडेप्ट लाइफ, दे हैव टॉट मी What life's meaning is there. अगर मैं as a parent कुछ उनको सिखा रहा था, गाइड कर रहा था, तो उनको इतनी फ्रीडम थी कि वो अपने फादर को बोल सके नहीं डैड आप गलत हो, हमको लगता है ये सही रास्ता है. और सही मायने में वो सही रास्ता था. अगर मैं नहीं सुनूंगा अपने बच्चों की और उनकी एडवाइस नहीं लूँगा, तो ना मैं उनको मार्ग दे सकूँगा सही, और ना मैं खुद अपनी ज़िंदगी को सुधार सकूँगा. सो प्लीज़ एज अ पेरेंट आई वुड रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू गाइज देयर, गिव द पावर ऑफ लिबर्टी, गिव द पावर ऑफ फ्रीडम, गिव देम होप, सपोर्ट टू prosper in what they feel they can do great. And you will be surprised, people who are backbenchers and failures who do not do good in maths could be surprisingly so beautiful and flourishing, and maybe in the art of making a clay pot or painting or creating a fabric or creating or becoming a tailor or becoming anything in the world, even a hair cutting salon, he can be a designer of hair, he can be a cloth designer, he can be a person who can make mechanics and things. So many things they will do. You just don't know what your child is into. If you can support them emotionally, support them for their good health and well-being, and let them find their own way and own route. That's the only advice I can give. So, the girl child of our nation, of the world, is the most important
सोसाइटी रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़रूरी है कि हम इस चीज़ का महत्व समझें और गर्ल चाइल्ड की प्रोटेक्शन, उसकी एजुकेशन, उसके लिए सपोर्ट, उसके लिए जो भी हम करें कम है. एज अ सोसाइटी, एज अ कम्युनिटी, एज ऑल द पीपल ऑफ दिस नेशन, उनकी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है और हमारा फ़र्ज बनता है कि हम जो बने, जो कर सकते हैं, जो कंट्रीब्यूट कर सकते हैं इन काइंड, इन कैश, इन कंट्रीब्यूशन थ्रू सोसाइटी, इन हेल्पिंग, इन सपोर्टिंग, इन गोइंग ऑल आउट देयर एंड फिगरिंग इट आउट कि कैसे, किस तरह से एक गर्ल चाइल्ड को सपोर्ट हो सकता है, ये हमारा फ़र्ज़ है और हमें ये करना है. और मैं अपनी तरफ से, जो हमारी कम्युनिटी है MWM, जो हमारा म्यूज़िक कम्युनिटी है, क्योंकि मैं फील्ड ऑफ आर्ट से कनेक्टेड हूँ, कोई भी बच्चा अगर टैलेंटेड है और उसको रिकग्निशन चाहिए और उसको एक प्लेटफॉर्म चाहिए, तो डेफिनेटली वी एज अ फैमिली आर देयर टू सपोर्ट देम. हमारे वेबसाइट पे जाएं, हमारी जो इंस्टाग्राम अकाउंट है उस पर DM कर सकते हैं, उसके ऊपर आप मैसेज कर सकते हैं. लुक आउट फॉर यू एंड इफ देर इज़ एनीथिंग दैट वी कैन डू एज अ कम्युनिटी ऑफ म्यूजिशियंस, वी विल सी टू इट दैट इट इज़ डन. एंड अ गर्ल चाइल्ड स्पेशली इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द एंटायर नेशन. वी हैव टू वर्क टूवर्ड्स इट. Thank you.